रॉयल वेगा रेस्टोरेंट के स्पाइसेस की स्पेसिफिकेशंस है। अगर कार्डियम है तो उस कैप्सूल का साइज क्या है, सीड्स कैसे कॉम्पैक्ट होंगे, क्लोव है तो उसका अगर बल्ब ऊपर नहीं है तो क्लोव एक्सेप्ट नहीं होगा रेस्टोरेंट के अंदर, बिकॉज देयर इज एवरी स्पाइस प्ले a very important role in vegetarian food. बिकॉज वेजिटेरियन फूड में इतना मार्जिन नहीं होता है ऑफ कुकिंग जितना मीट्स वगैरह में होता है, भूनते रहो करते रहो, लॉन्गर टाइम ऑफ कुकिंग है। वेजिटेबल्स में इतना नहीं होता है, either they cook best or they get spoiled.